जय जगन्नाथ भयंकर बन्या स्थिति को लेकिन बर्तमान जहाँ किसी बड़ अपडेट आसूची आपण मानक गतकाली कंटिन्यूअसली कही चली कि ए बन्या बड़ बन्या कन्भर्ट हम महानदी फुलुची जो कि महानदी में बन्या आसो एवं सरकार कहते भी महानदी में बन्या आशंका कम अच्छी किंतु परे आसंता काली सुधा बड़ अपडेट देवे मध्यम धरण बन्या महानदी में आसो ता सहित वर्तमान पर्यंत 5टी जिले में 46 रु ऊर्ध्व ब्लॉक मानक 310 रु ऊर्ध्व पंचायत वर्तमान बन्या घर में जलबंदी स्थित ता सहित पाखापाखि 3 रु 3.5 लाख जनसाधारण मैंने बर्तमान बन्या द्वारा प्रभावित होती जहाँ कि प्रेसमिट कर सरकार द्वारा जनाई आउ जाणिकी रखु 30,000 रु अधिक जनसाधारण मानक उच्च स्थान को सुरक्षित स्थान को स्थानांतरण करा सहित बहु जन एमती अच्छा जो पाखे प्रशासन एवं भी पहुँची पारना अधिकारी माने पहुँची पारना बहु जन एमती अच्छा जो मैंने कि विपद संकुल अवस्था पाणी खारे रही बहु आड़ू आपण मैंने अप्रीतिकर सूचना पाउथे 3 जनकर मूल्यवान जीवन हानि हो जाइए ता सहित बहु जनक जीवन रक्षा करमितिक सुवर्णपुर में 20 जन श्रमिक काम करुवा बेले जितेबाला हठात पानी माड़ी आसला 20 जन को ओड्राफ टीम द्वारा उद्धार कर समस्त को सुरक्षित ता सहित ट्राक्टर में भासी जाऊा बेले रायगड़े जड़े युवक द्वारा साहसिक युवक द्वारा 2 जन को उद्धार कर सहित बुढ़ापड़ंग नदीर प्रखर सोरे भासी जाऊा जड़े बाइक चालक को उद्धार कर ओड्राफ टीम द्वारा ता सहित एमती कौटी जेसीबी भासीगला तो कौटी गाड़ी भासीला एमती परिस्थिति सृष्टि हो तो आज आम जाना आहरी केते भयंकर स्थिति को जीव ए बन्या परिस्थिति ता सहित कौ जिला मानक केते क्षयक्षति आगक हो पारे कौ जिला मानक आहरी पानी माड़ी पारे आपण मानक जिला मानक आपण मानक एरिया मानक स्थिति कौन रही पारे ए सब को जानापी निश्चित भिडियोटी को शेष जाए देखा सहित एवं ही मन करी भिडियोटी को समस्ते गोटे गोटे लाइक कर दिंतु नुआ कर चैनल आसते चैनल सब्सक्राइब कर पाखे आसुवा घंटी ऑल कर रखु ये पर्टिकुलाली आपण मानक जिला मानक आपण मानक एरिया मानक लघुचाप वर्षा बन्या बात्यार कौन ताजा अपडेट रही तार सब फास्ट और सठिक अपडेट सदा सर्वदा सर्वप्रथमे आपण मैंने अम्लान नायक चैनल माध्यम पाइपर डेरी नक आरंभ करवा कौन आपण मैंने समस्ते जमी देखापी पाथे बर्तमान आम ओडिशार किसी जिला मानक वर्षा कमिले एवं भी उत्तर और पश्चिम ओडिशार किसी जिला मानक वर्षा ढाली चली आग को वर्षार परिमाण कमिब नो डाउट किंतु उपर मुंडे जेहेतु प्रबल वर्षा छेचुची से वर्षा पानी आम ओडिशा मध्य को एंटर करुच्ची गतकाली आज वर्तमान पर्यंत डेवलपमेंट एया कि गतकाली कहला महानदी में बन्या आशंका ना कि बर्तमान कहु महानदी में आउ निम्न धरण बन्या भी कहु कि मध्यम धरण बन्या परिस्थिति सृष्टि हे जो कि हीराकुद डैम आहरी बहु गुड़े गेट खोल सहित मुंडुली पाखु आसंता काली मध्य सेकेंड पिछा 8 लाख क्यूसेक जल निष्कासित कर जो कि भयंकर बन्या परिस्थिति सृष्टि हो ठीक अच्छी आ सहित जाणिकी रखु आग को दक्षिण और पश्चिम ओडिशार स्थिति बेहाल हम बर्तमान उत्तर और उपकूल ओडिशार अच्छी बालेश्वर मयूरभंज केन्दुझर जाजपुर अवस्था सांघातिक ढेंकानाल पाखु नहीं सुवर्णपुर पर्यंत आपण मैंने समस्ते जमी देखुवे बर्तमान जलका विपद संकेत उपर रही साळंदी विपद संकेत उपर रही आपणकर बैतरणी विपद संकेत उपर रही केन्दुझर जाजपुर भद्रक बालेश्वर ता सहित आपणकर ढेंकानाल सुवर्णपुर ए सब जिला मानक वर्तमान भयावह स्थिति सृष्टि होती बन्यार तांडव देखा मिलूँ जाणिकी रखु एबे भी बहुजन पानी घरे अच्छा हजार हजार जनसाधारण मैंने बर्तमान पानी घरे अच्छा पाखे एबे भी ना सरकारी सहायता पहुँची ना रिलीफ सामग्री पहुँची ना किसी सुविधा पहुँची तो तेणुक जाणिकी रखु जीवन को बाजी लगे बहु जन घर बाहर छोट छोट शिशु मैंने जो मैंने अच्छा घरे खावाई पाऊना बाहर कौटी चूड़ा टिके मिल कौटी मुढ़ी टिके मिल नापाई विपद संकुल अवस्था छाती छाती पानी रे घर बाहर को बाहर जीवन को बाजी लगे तो सरकार को यह अनुरोध खाली आगुतरा कहीदेले हेनी सरकार सबुपाई प्रस्तुत अच्छी सजग अच्छी 100% प्रस्तुत अच्छी जिते बड़ बन्या मुकाबला सरकार सजग अच्छी प्रस्तुत अच्छी खाली डायलॉग रे कहीदेले हेनी काम आसवा दरकार किंतु वर्तमान एबे भी हजार हजार वर्तमान जनसाधारण मैंने पानी घरे रही तो एमती सजग हवा दरकार कि प्रति ब्लॉक प्रति बीडीओ प्रति तहसीलदार आउ सेमानक अंडर रे आसुतबा रेवेन्यू इन्स्पेक्टर जो मैंने अच्छा आरआई अंडर रे आसुतबा सबुजाक एरिया को कभर अप करिकी सेठू स्टेटमेंट नेला परे आपण माने दबा कथा कि संपूर्ण सजग अच्छी सरकार सजग अच्छी बन्या मुकाबला पूरा ग्राउंड जीरो
सजग रखिबार निहाती आवश्यकता अछि। एमिति न हो कि आम ओडिशा रे भी मूल्यवान जीवन हानि बहु मात्रा रे हो जाऊ, किंतु 3 जनकर मूल्यवान जीवन हानि होईछि। जानिक रखंतु प्रशासन स्तर रे आहुरी एक्टिव हवा निहाती आवश्यक। विभिन्न एरिया मानकरे उच्च पदस्थ अधिकारी मानकु निहाती पहुँचवा आवश्यक, कारण बहु गाँ मानकरे पानी पशिबा आरंभ कलानी। जोठी ओड्राफ एनडीएफ टीम अच्छी सेठी सिना उद्धार करा बहु एरिया माने अच्छी जोठी कि ना प्रशासन अधिकारी पहुँची पार्टी ना ओड्राफ टीम कर्मचारी माने पहुँची पार्टी। तो संपूर्ण मात्रा रे सबुआडे कनेक्टिविटी को स्ट्रंग करने निहाती आवश्यक। जानिक रखंतु साळंदी आपणकर तिहिडी चांदबाली पाखरु नहीं कि भद्रक सदर पाखरु नहीं कि धामनगर भंडारी पोखरी बैतरणी जाजपुर भंडारी पोखरी ए सब जलानब परिस्थिति सृष्टि होती, बन्या परिस्थिति सृष्टि होती। बासुदेवपुर अवस्था सैया ता सहित बालेश्वर बस्ता हो भोगराई हो बाल्यापाड़ हो कि आपणकर जलेश्वर हो बालेश्वर सदर हो रेमुणा हो ए सब अवस्था सांघातिक। सेमिति रायगड़ा रे अवस्था आप देखा पाउथे ट्राक्टर 2 जन भासी जाउथबा बेले जड़े साहसिक युवकों द्वारा 2 जन को सुरक्षित उद्धार करा जायछि। डुजर संपूर्ण मात्रा रे ढेंकानाल रे भासीगला। ता सहित सेमिति बुढ़ा बड़ंकर प्रखर नदी में भासी जाउथबा बेले जड़े बाइक आरोही को बाइक एवं आरोही 2 जन को सुरक्षित उद्धार करा जायछि। ता सहित सोनपुर रे आमर किछि भाई माने श्रमिक भाई माने जो माने फसी जाइथिले फ्लाश फ्लड बारंबार आपण मानको कहि चलिथिले फ्लाश फ्लड हेबो हठात पानी माडी आसीबो सेम से आपण माने आज विभिन्न न्यूज मानकरे खबर पाउथबे। हठात पानी माड़ी आसवा जो 20 जन मूल्यवान जीवन हानि हो जाता ओड्रा भाई मान द्वारा समस्त को सुरक्षित उद्धार करा जायछि। ता सहित एमती नुहे कि कौ एरिया मानक प्रशासन पहुँची पारुनी, बहु एरिया मानक प्रशासन पहुँचुंट, बहु एरिया मानक इभाकुएट करके जनसाधारण मानक सुरक्षित स्थान को अणा जाउछि। जानिक रखंतु जो माने भिटामाटी छाड़ू नाहांती रहुछंती घर धरिकी रहुछंती आपण समस्त रिक्वेस्ट जदि प्रशासन अधिकारी माने किंबा ओड्राफ एनडीआरएफ अग्निशम विभाग कर्मचारी माने पहुँचुंट ताहले आपण माने तुरंत सेमानक सहित सुरक्षित स्थान को पळै आसंतु, जोठी कि सरकार द्वारा रंधा खाद्य सुखिला खाद्य पाखरु नै कि बिजुली आलोकर व्यवस्था ता सहित पानीय जलर व्यवस्था औषधर व्यवस्था प्रसव महिला मानक पई स्वतंत्र व्यवस्था मध्य करा जायछि। ता सहित सबुजाक सुविधा मध्य जगा जाउछि। सरकार दृष्टि मध्य आपण माने रहिबे तो आपण माने तुरंत सुरक्षित स्थान को पळै आसंतु। नहले जदि आपण मानक पाखरे किछि सरंजाम नाही ताहले 122 को कॉल करंतु 122 को कॉल करिकि आपण माने सरकार द्वारा मौजूद थिबा एनडीआरएफ ओड्राफ टीम सहित आपण माने जोगाजोग करिकि आपण माने निहाती सेठू तुरंत आपण माने सुरक्षित स्थान को पळै आसीबे जो माने विपद संकुल स्थान मानकरे थिबे। ठीक अछि, जानिक रखंतु भद्रक बालेश्वर जाजपुर ता सहित केन्दुझर ढेंकानाल सुवर्णपुर पाखरु नहीं कि मयूरभंज विभिन्न जिला मानकरे एमिति अप्रीतिकर परिस्थिति सृष्टि होछि। विभिन्न जिला मानकरे आग को आहरी पानी बढ़ी पारे। ता सहित महानदी रे जदि मध्यमधरण बन्या आसिला ता सेपटे संबलपुर पाखरु नहीं कि सोनपुर झारसुगुड़ा पाखरु नहीं कि एपटे अनुगुल ढेंकानाल पाखरु नहीं कि कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा पर्यंत विभिन्न एरिया मानकरे आग को बन्या परिस्थिति मध्य सृष्टि हो पारे। गजपति गंजाम रे मध्य सेम से अवस्था हो पारे। से मध्य निहाती सतर्क सचेतन रहिबे। आउ किछि घंटा मध्य जानिबा आउ बन्या विपद केते घनइबो आपण मानकर जिला मानकर आपण मानकर एरिया मानकर मध्य स्थिति कोन रहिबो सबु जाक अपडेट जानि परिबे। केमिति चैनल टिको सब्सक्राइब करी पाखरा आसुतबा घंटी ऑल करे तुरंत आपण मानकर पाखरे से वीडियो जाकी पहुंची जिवो। वीडियो भल लागिले बहु मात्रा रे समस्त पाखको शेयर करंतु, समस्त को निश्चित सचेतन करबा सहित छोटिया लाइक वीडियो दा पई भूलिबेनी। जय जगन्नाथ, वंदे मातरम।